अबे ओ यार, सर्दी खांसी ने नाक में दम कर रखा है, तो चलो भिड़ते हैं। वीडियो देखो और मस्ती के टिप्स सीखो। सर्दी खांसी से बचना है ना, तो सबसे पहले हाथ धोना तो बनता है बॉस। अरे वही जो मम्मी हमेशा बोलती थी। और हाँ, सर्दी को भगाने के लिए टोपी मफलर का स्टाइल मारो, भले ही थोड़ा अटपटा लगे। अब सुनो, विटामिन सी को अपना यार बना लो। नींबू पानी, संतरा जो भी मिले खा लो। और वो अदरक शहद वाला नुस्खा ट्राई तो करो भाई, भले ही दादी वाला लगे पर काम तो पक्का करता है। दोस्तों, पानी खूब पियो, ये कमाल की चीज है। और भीड़ भाड़ से थोड़ा बच के रहो। हाँ, दोस्तों को मिस तो करोगे पर सर्दी से बचोगे। तो ये थे कुछ धांसू और आसान टिप्स सर्दी खांसी भगाने के। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। अगली बार तक मस्त रहो और हेल्दी रहो।